हेलो दोस्तों, देख सकते हैं टाटा की ये न्यू कार है जो बहुत ही शानदार दिखाई दे रही है। आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसका रेट 11,49,000 रुपये है जो बहुत ही बेहतरीन है। ये क्रेटा को भी अपने पीछे छोड़ रहा है। बहुत ही शानदार जो लुक में दिख रहा है। टाटा ने इसे नया लॉन्च किया जो बहुत ही अच्छा लगता है। दोस्तों देख सकते हैं नया कार जो 11,49,000 रुपये